एक खरगोश रूमी शांत घास के मैदान में खुशी खुशी कूदता रहता था। एक दिन उसकी मुलाकात पिको नाम के एक रंग बिरंगे तोते से हुई, जो अपने झुंड से बिछड़ गया था। रूमी बोला, तुम उड़ते हो, मैं कूदता हूं, चलो साथ घूमते हैं। पिको हंसते हुए बोला, तुम मुझे जमीन दिखाओ, मैं तुम्हें आसमान। वे जंगलों और खेतों की यात्रा करने लगे, कहानियां बांटी और साथ खाना खाया। रूमी ने ऊपर से दुनिया देखना सीखा और पिको ने जमीन के अद्भुत रहस्य पाए। जब पिको का झुंड लौटा, उसने रुकने का फैसला किया। घर वहीं है जहां दिल कूदे, उसने चहक कर कहा। तब से खरगोश और तोता सदा के दोस्त बन गए।